बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल दोस्ती ऑटोज़ एंड बाइक स्पेशलिस्ट। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के मतलब बात करेंगे वो टॉपिक यह है कि क्रैंक को हम जब मेन पार्टम के अंदर शिफ्ट करते हैं तो हमें क्या चेकआउट करना चाहिए, क्या है कि वो ठीक है, उसकी अलाइन, इसके पल्लों की अलाइन ठीक हो चुकी है, ठीक है, जो खरादिए से हम करवा के लाते हैं। तो हमने न्यू बैरिंग और कॉन रॉड न्यू शिफ्ट कराया, ठीक है, क्रैंक के अंदर। तो अभी हमने इंजन असम्बल कर रहे थे और हमने पार्टम के ऊपर इस क्रैंक को रखा है और इसे ऐसे मूव किया है। तो दोस्तों ये अजीब किस्म की किरकिर की आवाज़ कर रही है, ठीक है। जब हमने इसको इसके ऊपर शिफ्ट करके तो इसे मूव किया, तो जैसे ही मूव किया तो ये किरकिर की आवाज़ कर रही है। तो फिर हमने क्या किया, इसको ऐसे उल्टा रखा है, ठीक है, आया कि हम चेक कर सकें कि इसके पल्ले तो नहीं, लैंप तो नहीं ख़राब, ठीक है। ये देखें दोस्तों, दोनों जानब से इसके जो पल्ले हैं उनकी अलाइन तो बिल्कुल ठीक है, मगर इसके अंदर फॉल्ट क्या आया है वो मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों हम इसे निकाल लेते हैं। ये देखें दोस्तों, ये इसकी पिन है। तो जैसे ही हम इसको इसके ऊपर शिफ्ट करते थे तो ये जो पिन है, ठीक है, ये इस बैरंग के साथ टकराना शुरू कर देती है, जिसकी वजह से किर की आवाज़ आना शुरू हो जाती है। तो अगर हम इसे नहीं देखते तो इसे इंजन ऐसे ही असम्बल कर देते तो ये साउंड जानी ही नहीं थी, ठीक है। तो इंजन का सारा साउंड ख़राब हो जाता। वो हुआ क्या, ठीक है, जो हमारा लेथ वाला है, ठीक है, इंसान है, गलती हो जाती है, उसने ये जो पिन है, ठीक है, ये ज़्यादा इसको ठोकर लगा दिया, जिसकी वजह से पिन इधर से ज़्यादा बाहर आ गई है, ठीक है। तो बाहर आने की वजह से वो दोस्तों बैरिंग के साथ टकरा रही है और अजीब सी साउंड पैदा हो रही है, ठीक है, किरकिर की आवाज़ आ रही है, ठीक है। तो इस कंडीशन में दोस्तों अगर आप इस इंजन को फिट कर देते, ठीक है, अल्लाह ना करे अगर ऐसा हो, ठीक है, तो इंजन फिट कर देते तो दोस्तों इंजन के अंदर से बहुत बुरी आवाज़ आनी थी, क्योंकि जितनी ये स्पीड से वर्किंग करती है, ठीक है, घूमती है, तो इंजन के अंदर बहुत बुरी साउंड पैदा होगी, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो बनाने का मकसद ये है कि जब भी आप क्रैंक शाफ्ट मेन पार्टम के ऊपर फिट करें तो उसे दोनों साइडों से उनके पल्लों को चेकआउट कर लिया करें, ऐसे मूव करके, ठीक है, ऐसे उसके ऊपर बिठा कर, ठीक है, और इधर से ऑयल डालकर, ठीक है, कॉन रॉड का सुराख जो पिन में होता है, ठीक है, ऑयल की सर्कुलेशन के लिए, वो भी चेक कर लिया करें कि आया कि इधर से ऑयल आ रहा है या नहीं आ रहा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, छोटी सी। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।